जी तो अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको इस नए चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। जी तो वीडियो शुरू करते हैं। जी तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमारे इलाके कबूतर है। यह खूबसूरती है जी। ये आप देख सकते हैं इसकी दुम कैसे खड़ी हुई है। ये दूसरा कबूतर है, ये सफ़ेद कबूतर है। ये काले कबूतर की दुम इसलिए नीचे बैठी हुई है क्योंकि अभी ये बच्चा है। आप इनके पाँव में बाल देख सकते हैं, ये देखिए अभी ये पूरे बाल आए नहीं हैं। और ये मेरे बटेर है और इसके साथ एक चूज़ा, और इधर एक और बटेर भी है, वो मैं आपको दिखाऊंगा। वीडियो पूरी देखिएगा, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। ये देखिएगा, और ये लाइट लगी हुई है। ये देखिए, ये मैं आपको चला के दिखाता हूँ। ये देखिए, ये देखिए, ये मिट्टी के कुज्जे रखे हुए हैं, बर्तन रखे हुए हैं मिट्टी के, जिनमें मैंने ये दाना है इनका, जिसमें मैंने फीड, गंदम, मकई, दालें मिलाई हैं। और ये पानी के लिए ये प्लास्टिक बोतल चूज़ों के लिए। मिट्टी के बर्तन इसलिए क्योंकि बटेरों को और कबूतरों को मिट्टी में खेलना और मिट्टी के बर्तनों में चीज़ें करना पसंद होता है, थोड़ा नेचर आ जाती है ना उसमें। और ये मेरी कुमड़ियाँ हैं, देख सकते हैं आप कितनी खूबसूरत है। असल में मैंने इनको इसलिए अलग किया हुआ क्योंकि ये कबूतरों के साथ लड़ने लग पड़ी थी, तो ये घोंसला बनाना चाह रही थी और कबूतर उधर घोंसला बनाना चाह रहे थे, तो इनका इसलिए मैंने इनको अलग कर दिया। अब थोड़े दिन में कबूतरों के लिए भी खुदा आ जाएगा। ये छोटा सा पिंजरा मैं आज ही लाया हूँ, देख सकते हैं आप। और ये देखिए ज़रा, ये आज ही मेरे बेटे ने अंडा दिया है, आप देख सकते हैं। बटेरों के अंडे खाए जा सकते हैं और बहुत ही लजीज होते हैं। और ये देखिए, ये बटेर है और एक अंदर भी बटेर है, बिल्कुल सामने बैठा हुआ है। ये देखिए चूजे पानी पी रहे हैं। और ये कुंडी, ये लाइट इसलिए लगाई जाती है ताकि इनको गर्मी मिलती रहे, गर्माइश मिलती रहे। ये देख सकते हैं आप। ये कबूतर भी मैं थोड़े दिन पहले ही लाया हूँ, इसलिए उनके बाल थोड़े उजड़े उजड़े से हैं, पर जल्दी इनके बाल नए आ जाएंगे, आप देख सकते हैं। आप दोनों पिंजरों का कंपैरिजन कर सकते हैं कि ये कितना बड़ा और ये कितना बड़ा है। हमारे साथ जुड़े रहिए अगली वीडियो तक, ये देखने के लिए कि इनकी केयर कैसे की जाती है, तमाम जानवरों की केयर कैसे की जाती है, उनको क्या खिलाया जाता है, वैक्सीनेशन क्या होती है। और मेरा दूसरे जानवर भी मैं आपको दिखाऊंगा, जिसमें मुस्कोवी डक्स, मैलर डक्स और असील मुर्गे और देसी मुर्गियाँ, मिस्री मुर्गियाँ और बहुत कुछ होगा जिसके लिए आप एक्साइटेड होंगे। तो देखने के लिए तैयार रहें। खुदा हाफिज़।